तो हेलो फ्रेंड्स, क्या आप लोगों ने कभी सोचा है कि बुलेट प्रूफ कांच पे क्या ट्रैक्टर चढ़ाया जाएगा तो क्या होगा? क्या कांच टूट जाएगी या टूटेगी ही नहीं? लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी में दबा देना, ठीक है। तो फाइनली यार, जब ट्रैक्टर के पहिए को कांच पे चढ़ाया जाता है, यानी अगले पहिया चढ़ने पे कांच का कुछ नहीं होता, लेकिन जब पिछला पहिया चढ़ती है तो कांच थोड़ा सा चनक जाता है। तो यार ये एक्सपेरिमेंट कैसी लगी बताइए, मिलते हैं अगले वीडियो में।